हेलो एवरीवन, आज के इस नए वीडियो में आपका फिर स्वागत है। दोस्तों, आज जो हम रिपेयर करने वाले हैं ये रही आपके पास आपके सामने टीवी। इसी को हम रिपेयर करेंगे। तो हो सकता है आपके पास हो ये टीवी जिसको आप रिपेयर करना चाहते हैं। तो इसमें फॉल्ट क्या है, हो सकता है आप में भी यही फॉल्ट हो, तो देख लीजिए वीडियो पूरा। तो जो इसमें फॉल्ट है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यह वीडियो भले ही आपके पास ये टीवी ना हो, लेकिन आगे आने वाले वीडियो जिसकी टीवी आपके पास हो, क्योंकि हम हमेशा टीवी की वीडियो आपको दे रहे हैं, इसलिए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन में घंटे वाला बटन जो है उसको दबा लीजिए। ठीक है, तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है, क्या आपको इससे फ़ायदा होगा या नहीं। तो मैं आपको बता दूं, टीवी कोई सी भी हो, फॉल्ट वही होता है। बस ये है कि सर्किट थोड़ा सा अंतर होता है। तो ईगो का जो है सर्किट, इसका सर्किट अलग है, लेकिन फॉल्ट जो है कि वही रहेगा। जैसे कि आपका चार्जर सर्किट या कोई भी और सर्किट हुआ, तो फॉल्ट एक ही तरह का रहता है, लेकिन सर्किट चेंज रहता है। सामान भी वही ख़राब है, मतलब वही ख़राब रहता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। लेक्चर बहुत हो गया है, तो देख लेते हैं फॉल्ट को। पहले से मैंने इस टीवी को ओपन कर रखा है ताकि ज़्यादा समय मैं ना लूँ आपका। तो लगाता हूँ पावर में, पहले मैं सीरीज में लगाता हूँ अपने। तो सीरीज में हमने लगाया, सीरीज बल्ब हमारा जल गया है और देखते हैं टीवी क्या रिस्पांस देती है। अभी तो बल्ब जल रहा है क्योंकि पीटीसी का कॉइल काम कर रहा है। तो हो गया डाउन और टीवी में से टक टक की आवाज़ आ रही है। आप चुक चुक कहें या टक टक कहें, मैं एक बार आपको आवाज़ सुनाने का प्रयास करता हूँ। सबसे पहले मैं अपनी माइक जो मैंने लगाया हुआ है उसको निकाल के आपको इस आवाज़ को सुनाने का प्रयास करता हूँ। तो सबसे पहले मैं माइक को निकाल लूँ। तो फिर दोस्तों मैंने इस माइक को निकाल लिया है, ये आप देख सकते हैं। मैं लगा रहा हूँ फिर पावर को, क्योंकि इस कंडीशन में टीवी को ज़्यादा देर तक लगा के नहीं रखना है, क्योंकि और भी फॉल्ट हो सकता है। तो पहले मैं दिखा दूँ, आवाज़ आपको सुना दे रहा हूँ। आवाज़ अब सुन सकते हैं दोस्तों, हो सकता है। तो दोस्तों हो सकता है आपने ये आवाज़ सुनी हो। तो मैं निकाल देता हूँ पावर को और माइक को फिर एडजस्ट कर लेता हूँ सेट के अंदर से। तो शर्ट के बाहर से ऐड कर ला, कोई दिक्कत नहीं है फिलहाल। तो फिर दोस्तों माइक तो हो गई है फिलहाल, आप माइक तो देख ही रहे हैं। तो अब मैं इसको ठीक करने वाला हूँ। तो कैमरे को मैं दोबारा से एडजस्ट करूँगा। फिलहाल जो है कि पहले टीवी को मैं पलट लेता हूँ ऐसे ही कंडीशन में। आपको और करीब से दिखाने के लिए कैमरा एडजस्ट होगा, अभी आप टेंशन मत लीजिए। जहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पे मैं कैमरे को उठा के आपको दिखाऊंगा, इसलिए वीडियो पूरा देखिए। तो ये हो गया, सर्किट को बाहर निकाल लेते हैं। इतना तो आप दूर से देख कर सकते हैं, सारे जैक्स को निकाल लेंगे। अब सर्किट को हम पलट लेते हैं। ठीक है, अब कैमरे की ज़रूरत है नज़दीक करने की, तो मैं कैमरा करता हूँ अपना नज़दीक। ठीक है दोस्तों, तो फिर दोस्तों कैमरे को स्टैंड पर से हटाने के बाद जो है कि इसमें से अब लगाने वाला हूँ मैं पावर को। तो मैं पहले दिखा दूँ, पावर में लगाने से पहले आपको क्या करना है। दोस्तों आप देख सकते हैं इस टीवी में पावर की बटन की ये सॉकेट आई हुई है। इसका मतलब कि ये फ्यूज की तरह एक जैक बना होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मैंने एक वायर से जंपर लगा लिया है, ताकि ये जो इसका मेन वायर है डायरेक्ट जो करंट है इसके सर्किट के अंदर जा सके। नहीं तो ये करंट तब तक नहीं जाएगा जब तक कि यहाँ पे ये इसका स्विच ना लगे, इसलिए मैंने इसको शॉर्ट लिया है। तो मैं लगाता हूँ पावर को। तो आप जानते हैं मेरा बोर्ड यहाँ पे है, जो रेगुलर वीडियो देखते हैं वो जानते हैं। तो ये लगाया, टीवी में से चुक चुक की आवाज़ आ रही है फिलहाल, जो भी कहें आप। तो सबसे पहले क्या करना है कि इसकी सप्लाई को चेक करना है। इसका 160 वोल्ट का कैपेसिटर, ये देख सकते हैं
100 FD 160 वोल्ट का कैपेसिटर यहाँ पे लगा हुआ है। तो इसके प्लस पॉइंट पे यहाँ से एक फ्यूज जो है कि लगा हुआ है इस EST के पिन नंबर 9 पे, ठीक है। और यहाँ से ये कॉइल होके आउटपुट पे जाएगी। आउटपुट ट्रांजिस्टर हमारा ये रहा 3 पिन का, ठीक है। तो सबसे पहले हमको करना क्या है कि इस रेजिस्टेंस को यहाँ से हमको ओपन कर देना है। तो चलिए ओपन करते हैं। कैमरे को थोड़ा सा स्टैंड पे रखेंगे। तो फिर दोस्तों हमारा कैमरा हो चुका है स्टैंड पे एडजस्ट। जैसा कि मैंने बताया कि इसमें से हमको फ्यूज को हटाना है। तो ये फ्यूज वाला कॉइल हमने एक तरफ से सिर्फ निकाल लिया। अब हमको जो है इसकी सप्लाई को चेक करना है। फिलहाल वैसे भी चेक कर सकते थे, लेकिन जो है कि शॉर्टिंग है, इसलिए हमको पता है पहले से कि सप्लाई चेक करने के लिए आउटपुट सेक्शन का जो है फ्यूज निकाल देना चाहिए। फ्यूज या रेजिस्टेंस कुछ भी लगा होगा। ये मीटर आपको दिख रहा होगा, ठीक है। साफ़ कर लिया है मैंने। 200 वोल्ट पे मैंने रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। अब इसका जो है कि आपको अच्छी तरह दिखे इसलिए मैं सेट कर दूँ, ठीक है। ये ब्लैक वाला वायर फिक्सर ट्यूब के अर्थ पे, फिक्सर ट्यूब का अर्थ सब जानते हैं कहाँ पे है, ठीक है। ये ब्लैक वाला वायर होते हुए जहाँ जाएगा, ठीक है। और अब मैं इसमें लगाता हूँ पावर को और देखता हूँ क्या कंडीशन है। दोस्तों अब जो है कि आवाज़ इस समय चुक चुक वाले नहीं आ रही है। और सप्लाई को एक बार चेक करते हैं दोबारा। फिलहाल अभी पहली बार चेक कर रहे हैं। तो 129 वोल्ट की सप्लाई बन रही है। फिलहाल ये बिना प्रीसेट वाली सप्लाई है, ऑटोमेटिक कंपनी द्वारा एडजस्ट की गई। ये रेजिस्टेंस पे सप्लाई एडजस्ट की जाती है, ठीक है। तो ये 129 वोल्ट की सप्लाई बन रही है। अब मैं इस पर एक लोड देके, हो सकता है कि लोड पड़ने की वजह से सप्लाई बैठ जा रही हो, तो एक लोड देके ये हमारे बल्ब का वायर, ठीक है। सबसे पहले AC पे मैं चेक कर ले रहा हूँ। ये जो है कि इसका AC, ठीक है। और ये 160 वोल्ट वाला कैपेसिटर, तो ये देख सकते हैं ये जल रहा है। इसका मतलब सप्लाई हमारी बैठ नहीं रही है, 100 वाट के लोड पर भी। तो इसका मतलब ये निकलेगा कि यहाँ पे जो हमारा ये आउटपुट ट्रांजिस्टर लगा है ये शॉर्ट हो सकता है या EST हमारी ख़राब हो। तो सबसे पहले तो हम इस आउटपुट ट्रांजिस्टर को चेंज करेंगे, क्योंकि EST इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती। तो सबसे पहले तो मेन काम यही है आउटपुट ट्रांजिस्टर का, ठीक है। सबसे पहले हम इसको निकाल लेते हैं। देख सकते हैं कहाँ पे लगा है ये, बिल्कुल EST के बगल में, रेड और ब्लू वायर के बगल में, ठीक है। इसको अब हम निकाल लेते हैं। वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा मैं वीडियो को पॉज कर दे रहा हूँ निकालने तक के लिए। तो फिर दोस्तों जो है कि इसको हमने आउटपुट ट्रांजिस्टर को, ये देख सकते हैं 3 लेग वाला, इसको निकाल लिया है। अब मैं इसकी कंटिन्यूटी आपको चेक कराता हूँ। तो ये हमने रखा ट्रांजिस्टर को, मीटर को हम सेट करेंगे ब्रजर मोड और डायोड चेक करने वाले पे, ठीक है। ये हो गया हमारा मल्टीमीटर सेट। इसका ब्लैक वाला वायर निकाल लेते हैं, ठीक है। इस दोनों वायर को सटाने पर सीटी आनी चाहिए। तो देख सकते हैं सीटी बजने लगी। तो ये रहा हमारा ट्रांजिस्टर, आपको थोड़ा कम दिख रहा है सर्किट पे। तो ये देखिए, तो ये हमने किया, सीटी मिल रही है। इस तरफ से चेक करते हैं, फिर सीटी, और इस तरफ से चेक करते हैं, फिर देख सकते हैं सीटी। तो रीडिंग आप देख सकते हैं, बिल्कुल ये शॉर्ट है। और दोस्तों जो है कि यहाँ पे हमारा रांगा अच्छी तरह से निकला नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास ये एक पंप है, इसकी सहायता से इस रांगे को निकाल लेंगे। तो ये निकल गया बिल्कुल ईजिली। और ये पंप जिसके पास नहीं है वो डिसोल्ड वायर का यूज करके बिल्कुल आसानी से निकाल सकता है, ठीक है दोस्तों। तो मैं सबसे पहले एक आउटपुट ट्रांजिस्टर ले लूँ। तो इसका नंबर जो है 1803, ये
थोड़ा सा मैं दिखाने का प्रयास करता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों 1803। तो दोस्तों मैं एक दूसरा ट्रांजिस्टर अभी निकाल लूँ। तो जो है कि आप जानते हैं ये रहा मेरा ट्रांजिस्टर वाला बॉक्स, आईसी सब इसी में रखी हुई है। तो ये रहा मेरे पास एक 1803 का ट्रांजिस्टर। थोड़ा इस पर कम लिखा हुआ है इसलिए थोड़ा सा हो सकता है कम दिखे। तो इसको मैं अब इसमें लगाऊंगा। इस पर हो सके थोड़ा सा आप थर्मल ग्रीस जो आईसी के लिए यूज़ किया जाता है उसको यूज़ कर लूँ तो अच्छी बात है। और इसकी रीडिंग मैं आपको पहले चेक करा दूँ ताकि थोड़ा देख सकें आप। ये देख सकते हैं कोई रीडिंग नहीं और कोई ब्रजर मोड नहीं, ठीक है। इस तरफ से हमको 59.58, ठीक है, लेकिन इस तरफ से फिर ब्रजर मोड हमको एक्टिव नहीं है, देख सकते हैं। फिर भैया फिर रीडिंग हमको दिख रहा है ये, लेकिन ये सही है, ठीक दोस्तों। इसी को हम इसमें लगाने वाले हैं। मैसेज बहुत आ रहा है, पहले मैसेज बंद कर दें। तो फिर दोस्तों हो गया मैसेज म्यूट। ये इसका पिन हमने थोड़ा सा टेढ़ा कर लिया है, इसी तरह सर्किट में लगेगा। और ये छोटा है तो इसमें हम जो है कि इसका पिन बढ़ा लेते हैं। ये तो अब हो गया है ख़राब, तो इसी के लेग का यूज कर लेंगे। एक बार पहले ट्राई कर लें, हो सकता है कि सर्किट में लग जाए। इतना छोटा लेकिन नहीं लगेगा क्योंकि इसका स्क्रू काफ़ी ऊपर है। तो इसी के लेग को हम काट लेंगे और काटने के बाद इसी को फिर इसी में ज्वाइंट कर देते हैं। ये आप देख सकते हैं कि हमने ख़राब का भी अच्छी तरह से यूज कर लिया। अब इससे अच्छा क्या यूज होगा इसका। जोड़ लेते हैं थोड़ा सा। वीडियो पॉज कर दे रहे हैं, क्या समय लेंगे आपका। तो फिर दोस्तों देख सकते हैं इसको हमने अच्छी तरह से इसका लेग को लंबा कर लिया है, देख सकते हैं काफ़ी लंबा हो गया है। तो अब लगाते हैं इसकी सर्किट में। बिल्कुल अच्छी तरह इसके स्क्रू को टाइट कर लें। तो फिर दोस्तों ये हो गया है सेट। अब इसको हम कर लेते हैं सोल्डिंग। तो फिर दोस्तों ये हो गया। अब यहाँ से जो हमने इस फ्यूज़ को, हालांकि अभी इसमें करंट था, आप ये गलती ना करें, इसमें अभी भी करंट है, देख सकते हैं। ठीक दोस्तों, अब इस जो यहाँ पे ये फ्यूज़ कहें या फिर रेजिस्टेंस कहें, जो भी है, ये जंपर हो सकता है। तो इसी को आपको लगा देना है क्योंकि जो शॉर्टिंग थी वो अब निकल चुकी है। लगाने के बाद इसको अब सोल्डिंग कर लेते हैं। अब दोस्तों सर्किट को हम पलटे या ना पलटे, सबसे पहले अब लगाएंगे पावर में, पलट के लगा लेते हैं। दोस्तों लगाने जा रहे हैं पावर में। टीवी हो गई दोस्तों चालू।
तो मैं आपको अब कैमरा उठाना पड़ेगा, दिखा दूं। तो जब चलते हैं दोस्तों टीवी की डिस्प्ले के आगे। दुकान बंद है दोस्तों, देख सकते हैं एपी लिख के आ चुका है। सीरीज बल्ब हमारा यहाँ पे हल्का हल्का बिल्कुल जल रहा है दोस्तों, ठीक है। तो ये रहा जो ख़राब था आउटपुट का ट्रांजिस्टर। दोस्तों हमारा ये टीवी हो गया है बिल्कुल ओके। अब जो हमने वहाँ पे जंपर लगाया था उसको निकाल देंगे। जंपर मतलब जो लाइट जाने के लिए जंपर था उसको, और टीवी को कर लेंगे पैक, ठीक है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिए। एक लाइक करने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ एक लोग, मतलब हर एक व्यू की तरफ से एक लाइक। तो ये जंपर हमने इसको निकाल लिया। अब क्या होगा कि ये पावर की बटन इस पर काम करेगी, नहीं तो पावर की बटन काम नहीं करती, हमेशा टीवी चालू रहती, बंद नहीं होती। तो ये हो गया, जैक सारे लगा लेंगे बिल्कुल। ये साउंड वाला जैक है। तो दोस्तों ये हो गया सेट। एक बार अब फिर लगाएंगे पावर को। टीवी हो गई दोस्तों चालू, आवाज़ सुना दूंगा आपको क्योंकि वीडियो के लिए फिर जाना पड़ेगा हमको आगे टीवी के। तो दोस्तों आपने आवाज़ सुन लिया होगा, तो आते हैं फुल स्क्रीन में एक बार। तो दोस्तों आ चुके हैं फुल स्क्रीन में। तो कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसा लगा। अगर आज इस तरह के वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करिए नए वीडियो पाने के लिए। और हाँ, नए वीडियो पाने के लिए जो चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा आपको। चैनल को सब्सक्राइब करके जो घंटा वाला बटन है उसको दबा दीजिए। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।